speaking. वहाँ लाड़ी पे Yeah, boy. चल चल A few moments later. ये ना और एक ये क्योंकि फिर वो वेल्ड होगा ना, वो वेल्ड भी इसके मतलब पैरेलल आएगा, इसीलिए कितना उड़ा रहा है, यहाँ से उड़ाना चाह रहा है। यहाँ से नहीं होएगा, आगे वाली साइड से होएगा। क्या करूँ उसको, इतना कितना करूँ? इस वाले में मत कर, इस वाले में ही कर। तेरा एक्स्ट्रा वेस्टेज और होने वाला है इसमें, इसीलिए कम से लेना। टेबल में ही काटना, टेबल में काटना है। तो क्या अब तू इसको जब फेस करेगा फिर उसको फेस करेगा। Right into this world all alone. God takes your soul, you're on your own. The crow flies straight, a perfect line on the devil's bed. Eight 8:01 p.m.
the next day. सो गाइस, ये थी हमारी एग्जॉस्ट की साउंड। ग्लास वूल ख़त्म हुए और अभी हम इसका ग्लास वूल चेंज करने वाले हैं और उसके बाद चेक करते हैं इसकी साउंड। पहले चेंज करते हैं इसके ग्लास वूल, फिर देखते हैं। 16 ये 17 खोल इसको। 16 नंबर का है यार ये तो। अरे एक साइड 16 होता है, एक साइड 17 होता है। अच्छा सो गाइस ये था वो एग्जॉस्ट जिसको हमने ग्राइंड किया था और साफ़ किया था। और अभी इसमें हमने ये कर्व प्रोवाइड कर दिया यहाँ से इसको वेल्ड किया हमने और देख सकते हैं अब सब बन गया है। इसका ग्लास वूल चेक करने के लिए हमें यहाँ पे ये स्क्रू दिए गए हैं। पहले यहाँ पे रिवेट थे, उनको हमने काट लिया। अब यहाँ पे ये स्क्रू डाले हुए हैं टेम्परेरी। अब इन स्क्रू को खोलने पे ये वाली कैप निकल जाएगी और उसके बाद हम इसका ग्लास वूल देखेंगे। खोल इसको पेचकस से, पेचकस का मुँह चेंज कर। पहले एक हाथ से नीचे को फोर्स लगानी, फिर घुमाना। हाँ ये रहा अपना एग्जॉस्ट की कैप और ये रहा इसके अंदर का ग्लास वूल। और इसको नंगे हाथों से ना टच करें, ये बहुत गंदा होता है और काफ़ी ईची होता है। अभी तो ये जल गया है बट फिर भी ये रहा इसका ग्लास वूल गाइस। अभी इसको हम चेंज करेंगे, पूरा जल चुका है। सो गाइस अभी ये रहा एग्जॉस्ट और अभी इसमें ग्लास वूल डालने वाले हैं। और ग्लास वूल काफ़ी डेंजरस चीज़ है और इसको लगाने से पहले आप तो अपनी आइज़ कवर कर लें। ग्लव्स इज़ अ मस्ट बिकॉज ये काफ़ी ईची होता है। अगर एक बार आपकी बॉडी में लग गया तो गॉड ब्लेस हो जाएगा आपका। तो ये रही गाइस एग्जॉस्ट के अंदर की जाली, बैफल जो कहना है कह लो। बस इसको अब हम रैप करेंगे अच्छे ढंग से। इस थैली में ग्लास वूल। ग्लास वूल एक्चुअली इम्पॉर्टेंट क्यों है? ग्लास वूल एक तो आपके एग्जॉस्ट की साउंड को मोटा करेगा, लाइक हैवी करेगा, बेस देगा। दूसरी चीज़ ग्लास वूल एग्जॉस्ट को ठंडा करने में हेल्प करता है, तो इसलिए एग्जॉस्ट में ग्लास वूल लगाया जाता है। और ये ग्लास वूल रेफ्रिजरेटर में भी यूज़ किया जाता है। तो चलिए अभी लगाते हैं, कैसे करते हैं रैप। लेट्स डू दिस। दरवाज़ा बंद कर लेते हैं। ग्लास वूल का कुछ इस तरह का होता है ग्लास वूल और इसके पार्टिकल ऑलरेडी निकल रहे हैं जो मेरी स्किन पे लगने वाले हैं।
अरे भाई साहब, टीचिंग ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है क्योंकि इसकी ये पार्टी है पूछते हैं। नाइस। और अभी इस वेफर को इतना पैक करते हैं और जो बचा हुआ ग्लास फूल है उसको हम ऊपर से डालेंगे। लाइक दिखाते हैं। A few moments later. बाइक की चाबी तो ही लेके गया था, तो मेरी बाइक पे जाके वापस कोल्ड ड्रिंक लिया। तो ये बोला यार वो भैया वो चाबी तो मिल नहीं रही। तो उस टाइम तो हम सब बैठे थे, तो मैंने बोला चलो वो नहीं मिल रही तो सुरेश की बाइक ले गया। ये 2 घंटे बाद इसको चाबी नहीं मिली थी और वो आज 2 दिन हो गए। मैंने बोला ढूंढ ले वो चाबी, बोला ढूंढ हो गया ढूंढ। इस रैक में देख यार, इसमें बहुत सामान है। देखिए बाहर में तो मैं वो सोच रहा है। पैसा भी तेरे ठीक है। तेरे पेट दूसरे मेरे से बार पटाखा मारो ना यार। हाँ, एक बार पटाखा मारो ना यार भैया। पटाखा करूँ क्या भैया? हाँ